اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین پروگرام ون مین شو کے ساتھ دلدار خان آپ کی خدمت میں حاضر ہے امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور آج بھی میں خوبصورت مقام پہ موجود ہوں جناب اور سردی نے اپنا آپ دکھایا جی اور ہم لوگ کہتے تھے بھائی سردی نہیں آ رہی سردی نہیں آ رہی سردی نہیں آ رہی لیکن انسان کسی حال میں خوش نہیں ہے اور اب ایسی سردی آئی ہے کہ لگ پتہ گیا ہے جی تو سردی نے اپنا آپ دکھانا ہے جی اور سردیوں کا اپنا مزہ ہے گرمیوں کا اپنا مزہ ہے اور بہت سارے موسم ہیں ہمارے ملک میں تو ہر موسم کا اپنا مزہ ہے جی تو آج بھی میرے پاس بڑے زبردست سوالات ہیں کامن سینس کے سوالات ہیں جنرل نالج کے سوالات ہیں اور بڑے مزے کے ٹنگ ٹوسٹر بھی ہیں اور یہاں پہ لوگ بھی بہت سارے آئے ہوئے ہیں جی بچے ہیں بڑے ہیں بزرگ ہیں سب لوگ ہیں تو سب سے گپ شپ ہوگی تو آئیے گپ شپ کا سلسلہ شروع کرتے ہیں ہمارے ساتھ آئیے جی یہاں پہ ایک فیملی آ رہی ہے ان سے سب سے پہلے بات کرتے ہیں جی السلام علیکم کیسے ہیں آپ الحمد للہ برائٹ سنی ڈے انجوائنگ ہیئر ان دا پارک باقی آپ دیکھ لیں اور یہ جس طرح کی سردی پڑ رہی ہے تو دھوپ میں اٹھنے کا دل نہیں کرتا ایبسولوٹلی اور یہ اللہ کی قدرت ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس دھوپ میں ہمارے لیے کتنی صحت رکھی ہوئی ہے باہر کے ملک ناروے اور اسکینڈینیوین کنٹریز میں وہ لوگ اسپیشلی ٹیبلٹس لے کے وائٹامن ڈی لیتے ہیں اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے قدرت کی اس نعمت سے مالا مال رکھا ہوا ہے اور لوگ آتے ہیں آج ہم نے سن سوکنگ کی بچوں نے فزیکل فٹنس ایکسرسائزز کی کھیلے کودے بڑوں نے جو ہے وہ نیوز پیپر پڑھا اورنجز وائٹامن سی وغیرہ لی ان سے اور یو نو فیملیز ہیئر اینڈ وی آر کوائٹ ہیپی زبردست جی زبردست تو السلام علیکم اماں جی سب بیٹا کیسی ہیں آپ بس خیریت ہے یہاں تو اتنی سردی نہیں جتنی سردی پشاور میں ہے پشاور میں گرمی بھی زیادہ ہوتی ہے سردی بھی زیادہ ہوتی ہے اور پنجاب والی سائڈ پہ بھی بہت زیادہ فوک ہے سردی ہے بہت ہے ہم جب آئے ہیں تو آدھے راستے میں تو اتنی فوک تھی حد سے زیادہ پھر شکر ہے ادھر موسم اچھا تھا صحیح تو بزرگوں کے لیے ایک میسج یہ ہے کہ سردی میں بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے اپنا کیا کر سکتے ہیں بیٹا ہے نا ادھر میرا نا کیئر کرنی چاہیے اور آپ اچھا کر آپ نے اچھا کیا کہ دھوپ میں آپ نے دھوپ میں بیٹھی ہیں تھوڑا سا گھومے اور واک وغیرہ کی ہے تو یہ بتائیں کہ پہلے جو زمانہ تھا وہ اچھا تھا یا ابھی موجودہ زمانہ اچھا ہے پہلے آبادی زیادہ ہو گئی ہے اس وجہ سے ذرا حالات بدل گئے ہیں پہلے اچھا تھا پہلے زیادہ اچھا تھا پیار محبت پہلے زیادہ تھا یا اب نہ پہلے زیادہ تھا اب کیا ہے بس اپنے بچوں کے علاوہ اتنا زیادہ پیار کسی سے نہیں ہوتا بس بچے تو بچے ہیں نا چلیں آپ لوگوں سے ہم ایک دو سوال بھی کر لیتے ہیں یہ بتائیں کہ مالٹا میں کتنے فیصد پانی پایا جاتا ہے 75% 75% جی ہاں آپ کو ہے بس یہی ہے 75% سائنس کی ٹیچر ہیں میری بہن ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں آپ میں ان سے بھی بات کروں گا سب سے پہلے میں آپ سے کر لوں اچھا ایک سوال اور ہے یہ بتائیں کہ کبڈی کی گیم میں کتنے کھلاڑی ہوتے ہیں سات کتنے ہوتے ہیں کبڈی تو بڑی قدیم گیم ہے سات ہی ہیں سات چل لو کر لیے جی ہم نے کیا نام ہے موسیٰ کون سی کلاس میں ہے دوسری بڑے ہو کے کیا بنیں گے آرمی آفیسر ماشاء اللہ آرمی میں جا کے کیا کریں گے بچاؤں گا دنیا کو دنیا کو بچاؤں گا دنیا کے کیا دنیا کو بتائیں گے پاور بتائیں گے کہ پاک فوج میں کتنی پاور ہے جی واہ زبردست جناب آپ کا کیا نام ہے میرا نام ابراہیم ہے آپ بڑے ہو کے کیا بنیں گے آفیسر آپ بھی آرمی میں جائیں گے آرمی میں کیا کریں گے انڈیا کے مجھے جا کے ان کے اوپر مزائل گراؤں گا زبردست جناب دشمنوں سے مقابلہ کرے گا جی چلے اچھا فوجی کیسے کھڑے ہوتے ہیں اسٹیٹ سامنے چلے میں اٹینشن کہوں گا آپ نے سلوٹ کرنا ہے ٹھیک ہے ریڈی اٹینشن آسام باش آگے چل زبردست جناب پکے فوجی ہیں اچھا السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہیں الحمدللہ شکر ہے کیا نام ہے فرقان حسین فرقان کیا کرتے ہیں میں سافٹ ویئر انجینئرنگ کر رہا ہوں پشاور سے اسلامیہ کالج اینڈ یونیورسٹی سے ماشاءاللہ
और क्या आपकी हॉबीज हैं, क्या करते हैं? हॉबीज वगैरह मेरी है फुटबॉल है, और मैं यूट्यूब पे भी मेरा चैनल है फुल्की ब्लॉग्स के नाम से। कितने आपके फॉलोवर सब्सक्राइबर हैं? तो अभी मैंने स्टार्ट किया है, लाइक कुछ मंथ्स हो गए हैं, 502 है अभी मेरे। जी बेस्ट ऑफ लक जी। आपका क्या नाम? जीनियाती। आप कौन सी क्लास में? सेवेंथ। बड़ी होगी क्या बने? डॉक्टर। डॉक्टर, डॉक्टर बने? जी। इलाज फ्री करेंगे पैसे नहीं? फ्री लाइक हंस के क्यों? पहले आपने सोचा है, फिर हंसी है, फिर बताए, सच बताना है? पता नहीं, ये सब डिपेंड करता। अच्छा, पैसे आप नहीं लेंगी? रिकॉर्डिंग हो रही है, फिर मैं इलाज कराने आऊंगा ना, तो आप पैसे लेंगी, मैं आपको रिकॉर्डिंग दिखाऊंगा। देखें, आपने कहा था कि मैं पैसे नहीं लूंगी, है जी? नहीं लूंगी। अच्छा चले। आपका क्या नाम? मरियम हुसैन। आप कौन सी क्लास में? 10। बड़ी होगी क्या बनेंगी? आर्मी डॉक्टर। आर्मी में जाएंगी? आर्मी डॉक्टर बनेंगी। चले, आर्मी वाले कैसे खड़े होते हैं अभी पता चल जाता है जी, आर्मी में जा सकती है या नहीं जा सकती। रेडी है आप? चले, अटेंशन। नहीं आप अच्छा पहले आपने पता है क्या किए, आप पहले हंसी हैं, फिर आपने सलूट ऐसे किए। सही, देखें आर्मी में तो ये चीजें नहीं चलती, वहां पे तो बड़ी टफ ट्रेनिंग होती है और बड़ा आपको अलर्ट रहना पड़ता है, बड़ा टेंशन रहना पड़ता है। चले रेडी जी। नहीं तो मेडिकल वाले भी बड़े वो होते हैं, चुस्त होते हैं। चले अटेंशन। चले जनाब, गुड़िया भी जाएगी फौज में, जबरदस्त। इधर आए, यहीं पे आए। अच्छा, आप हाउसवाइफ हैं? जी बिल्कुल, मैं प्रोफेशनली मैं टीचर हूँ जी, और हाउसवाइफ भी हूँ। आपके सरताज कहाँ हैं? वो पिशावर में है। अच्छा, पिशावर में। ऐसे मैंने कहा अगर इधर ही हैं तो उनको भी बुला लेते, जरा बात कर लेते। अच्छा, तो आप लोगों से हम कुछ सवाल करेंगे। ये बताएं कि वो कौन से दो जानवर हैं जिनके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं? टाइगर। आपने बताना है, हमने लॉक कर लेना। टाइगर। टाइगर। एलिफेंट। एलिफेंट लॉक कर ले। दूसरा कौन सा है? दो जानवर मैं कह रहा हूँ, कौन से दो जानवर हैं, दो जानवर के नाम बताने, हमने लॉक कर लेने। स्नेक। स्नेक के नहीं, स्नेक नहीं, एलिफेंट। डायनासोर। डायनासोर जानवर हम भी यस, वी आर टेरेस्ट्रियल एनिमल, तो हमारे भी तो दांत बढ़ते रहते हैं। सारी उम्र तो नहीं बढ़ते ना, लेकिन एज के लिहाज से तो बढ़ते हैं। सारी उम्र बढ़ते हैं उनके? सारी उम्र। वो कौन से दो जानवर हैं जिनके सारी उम्र दांत बढ़ते रहते हैं? एलिफेंट लॉक कर ले, एक टाइगर। टाइगर और एलिफेंट, आपने क्या कहा? एक तो हम और एक टाइगर। चलें लॉक कर लिया, आप क्या कहते? मैं कह दूं कि एलिफेंट एक लॉक करें और एक टाइगर ही करें, क्योंकि उसके भी लॉक कर लिया। आप बताएं? एलिफेंट और कैंगरू। चलिए, हमने लॉक कर लिया। ये तो प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे कि किसका जवाब दुरुस्त है। अच्छा ये बताएं, वो कौन सा फ्रिज है जो बिजली से नहीं चलता मगर फिर भी ठंडा रहता है? फ्रिज है जो बिजली से, तुम बताओ जीनिया। कौन सा फ्रिज है जो बिजली से नहीं चलता मगर फिर भी ठंडा रहता है गर्मी में भी? ग्लेशियर। ग्लेशियर, हाँ, तो काइंड ऑफ फ्रिज कह सकते हैं ना, हाँ, वो तो पिघल। इग्लू। फ्रिज है लेकिन फिर भी हाँ, फ्रिज है लेकिन गर्म ठंडा रहता है, हाँ, गर्मियों में ठंडा रहता है। मैंने कहा है बर्फ में पड़ा हुआ फ्रिज। हमने आपका जवाब लॉक कर लिया। आपका क्या जवाब लॉक करें? आइसबॉक्स। लॉक कर लिया, आप बताएं? इग्लू। चले लॉक कर लिया जी, प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे जवाब किसका दुरुस्त है। अच्छा चले, एक एक टंग ट्विस्टर है, आपने 7 बार बोलना है, ठीक है? आपने कहना है घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा। क्या जी? घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा दौड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा। देखें गौर से सुने,
घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, फिर दौड़ा दौड़ा, फिर घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, कुछ बेहतर है। आप जरा दौड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा दौड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा, दौड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा, दौड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा, इब्राहिम आप बोलेंगे, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा घोड़ा, दौड़ा घोड़ा दौड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा, दौड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा घोड़ा, दौड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा घोड़ा, कुछ बेहतर है जी। आप जरा बोलेंगे, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, घोड़ा घोड़ा, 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 जबरदस्त जबरदस्त। चले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहां से हैं आप? हम लोग रावलपिंडी से आए हैं, सदकाबाद रावलपिंडी। रावलपिंडी से, सही। आप हाउस वाइफ हैं? जी हाउस वाइफ। ये क्या लगते हैं आप? ये भतीजे हैं। माशाल्लाह, क्या नाम है आपका? निमरा ईमान। निमरा कौन सी क्लास में? मैं 4 क्लास में। बड़ी होगी क्या बनोगी? डॉक्टर। डॉक्टर बनोगी, माशाल्लाह। इलाज फ्री करोगी, पैसे लोगी? फ्री कर दूंगी, बिल्कुल फ्री। ठीक है, पक्की बात है? ठीक है। कैसे सिस्टम चलेगा? अच्छा चलेगा। अच्छा, चले जबरदस्त जी। आप लोग क्या नाम? मोहम्मद राफी। बड़े होके क्या बनोगे? पुलिस ऑफिसर। पुलिस में जाके क्या करोगे? चोरों को पकड़ूंगा। चोर किधर पकड़ाई देते हैं आप? तो भाग जाते हैं, कैसे पकड़ोगे? मेरे साथी होंगे ना, जैसे कि कोई गुड्डा नहीं जाता है, बंदा पकड़ लेते हैं पुलिस वाले, मैं वो जाऊंगा शुक्रियाल के पास, खड़ा हो जाऊंगा। अच्छा, ये तो गुड्डे फिर भी उड़ रहे होते हैं, गुड्डे वालों को पकड़ के छोड़ते हैं या जेल में डालते हैं? वो लोग हैं रिश्वत लेते हैं, गुड्डे रख लेते हैं, लोगों को छोड़ देते हैं। गुड्डों का फिर वो क्या करते हैं? बेच देते हैं वापस। बेच देते हैं? वही वापस बेच देते हैं। आप भी यही कुछ करोगे पुलिस में जाके? मैं शुक्रियाल ही बंद कर दूंगा। पूरा बंद कर दोगे? क्यों? गुड्डे होंगे पकड़ के ले जाऊंगा। अच्छा, वाह वाह जनाब। देखे सारे पुलिस वाले जो है एक जैसे नहीं होते, अच्छे लोग भी हैं और बीच में कुछ थोड़े से बुरे लोग होते हैं जो सबको ख़राब करते हैं। लेकिन ये देखें, इसके जज्बात देखें छोटे बच्चे के, और ये कह रहा है कि जी मैं बड़ा सख्त पुलिस ऑफिसर बनूंगा। तो इसलिए जो जो बच्चे गुड़े क्या कहते हैं उसको, पतंग वगैरह जो उड़ाते हैं गुड्डे, ये कह रहे हैं गुड्डे, तो जो पतंग वगैरह उड़ाते हैं वो बिल्कुल ना उड़ाएं। ये बड़ा सख्त ऑफिसर तैयार हो रहा है पकड़ने के लिए। ठीक है, तो आपका क्या नाम है? मेरा नाम जक्कू रहमान है। आप बड़े होके क्या बनेंगे? पायलट बनूंगा। पायलट? पायलट बन के क्या करोगे? जहाज उड़ाऊंगा। कैसे उड़ाओगे इतना बड़ा जहाज? पहले ट्रेनिंग लूंगा फिर बाद में उड़ाऊंगा। अच्छा, यस। चलें जबरदस्त जनाब। तो गुड़िया आपको सुनाई कोई पोएम वगैरह? आती है मिली नगमा, कोई शेर शायरी? शेर आता है। डब्बे में डब्बा, डब्बे में केक, डब्बे में डब्बा, डब्बे में केक, मेरी दोस्त लाखों में एक। अरे वाह, जबरदस्त जबरदस्त। आप क्या सुनाएंगे? आपका नाम क्या है? आपसे महरलिया। महरलिया, मेरा नाम महरलिया है जी। आगे आए, ये मुझे लगता है बहुत शरारती है ना? आगे आओ, शरारते बहुत करते हो। स्कूल जाते हो? हाँ। अच्छा, सुबह स्कूल के लिए उठ जाते हो या कबड्डी करनी पड़ती है घर वालों को? सोता रहता हूँ। सोते रहते हो? चप्पल में से निकलने को दिल नहीं करता? ना। अच्छा, तो फिर घर वाले उठा लेते हैं कि जाओ स्कूल?
हाँ। जाते हो उनको तंग करते हो? जाता हूँ। नाश्ता करके जाते हो या नहीं? नहीं। क्यों? बस अंडे खा लेता हूँ बस। अच्छा तो अंडे ही नाश्ता होता है ना, और तुमने क्या पूरी देह खानी है? है जी? अच्छा तो बड़े होके क्या बनोगे? क्रिस्टियानो रोनाल्डो। क्या बनोगे? फुटबॉलर। फुटबॉलर? ओए बड़ी टफ गेम है फुटबॉल तो। खेल लेते हो फुटबॉल? हैं? चलें जबरदस्त। क्या सुनाओगे? कजोली। शेर आता है? वो क्या है जो आपको देने से पहले ली जाती है? वो क्या चीज है जो आपको देने से पहले आपसे ली जाती है? इज्जत। आई थिंक इज्जत। आपको बताएंगे हम लॉक करेंगे। इज्जत। चले हमने लॉक कर लिया। अच्छा ये बताएं कि वो कौन सा मुल्क है जहां एक भी मच्छर नहीं पाया जाता? I don't know. नहीं मानो? अच्छा चले एक जुमला आपने 7 बार बोलना है, गलती नहीं करनी, ठीक है? आपने कहना है घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा। मिक्स कर दिया सारा आपने। देखिए घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा एंड में दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा आएगा। घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा नहीं मुझे आई थिंक मिस्टेक हो रही है। दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा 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 घोड़ा घोड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा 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 घोड़ा घोड़ा दौड़ा घोड़ा नहीं दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा। आप कुछ सुनाना चाहेंगी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? बहुत ठीक। बहुत ठीक वो तो आप नजर आ रहे हैं माशाल्लाह, बहुत ठीक ठाक हैं आप। हैं जी, नाम क्या है? सुकरात। सुकरात जी। जबरदस्त नाम किसने रखा है? मेरे दादा। दादा ने? अच्छा तो बड़े होगी क्या बनोगे? मेरे ख्याल से मैं फौजी, प्रोफेसर या एम्बेसडर। ये तो 3 बंदे हो गए ना, बनेंगे क्या? शायद साइंस का प्रोफेसर या एम्बेसडर, फौजी शायद, लेकिन मेरे बाल काटने पड़ेंगे फिर, मुझे अपने बाल अच्छे लगते हैं, सच कह रहा हूँ। हाँ। बाल आप नहीं काटना चाहते? नहीं। आगे आए थोड़ा सा, आगे आए, पीछे नहीं जाना, ठीक है? अच्छा तो बाल आपके माशाल्लाह बड़े घने बाल हैं, बड़े जबरदस्त बाल हैं, क्या लगाते हैं? मेरी माँ एक स्पेशल एंटी फ्रीजिंग चीज लगाती हैं जिससे मेरे बाल नहीं नीचे जाते हैं। मेरे बालों का मसला कि कभी भी ऐसे पुल पुल ऊपर चले जाते हैं। अच्छा सही। तो आप सुबह नाश्ते में कितने पराठे खाते हैं? पराठे नहीं खाता, ब्रेड खाता हूँ, 2 ब्रेड। 2 ब्रेड? वो इतने बड़े बड़े 2 खा जाते हो? अच्छा एक वो पीस, 2 पीस खाते हैं? अच्छा मैंने कहा पूरी 2 ब्रेड खा जाते हो यार, डरा दिया मुझे, इतना खर्चा कराते हो मम्मी पापा का, हैं? इधर आए। अच्छा तो आप हमें क्या सुनाएंगे अभी? मतलब आप हमें कोई सॉन्ग सुनाएंगे, मिली नगमा सुनाएंगे, कोई शेर सुनाएंगे, या मुझे खरी खरी सुनाएंगे, क्या करेंगे? पोएम्स अगर आती हैं जो आप स्कूल में पढ़ते रहे? मुझे एक आती है। मेरी बहन की वजह से मुझे आती है। इनकी पिंकी डोंकी, फादर हैड अ डोंकी, डोंकी डाइड, फादर क्राइड। अरे वाह, इधर है, ये आपकी सिस्टर है? इधर है, ये सिस्टर है आपकी? जी। ये आपसे लड़ती है? जी हाँ। आप लड़ती है? नहीं। कौन लड़ता है? वो। आप इनसे लड़ते हैं? वो शुरू करते हैं। आप शुरू करते हैं? वो शुरू करता है। आप लड़ाई शुरू करते हो? नहीं, वो मतलब तंग करती है फिर लड़ाई शुरू होती है। आप क्यों तंग करती है भाई को? इसलिए मुझे पहले तंग करता है। आप क्यों तंग करते हो उनको पहले? कभी बार वो पहले तंग करती है, कभी बार मैं पहले तंग करता हूँ।
अच्छा हाँ। तो ये कितने सुबह ब्रेड खा जाती है? ये ब्रेड नहीं खाती, कोको क्रंच खाती है, लेकिन तब ब्रेड खाती है, एक ही खाती है। कितने ब्रेड खाती हो सामने देखो? एक। और क्या साथ में खाती हो? अंडा। कितने अंडे? एक। पक्की बात है? अच्छा स्कूल जाती हो ना? बड़ी होके क्या बनोगी? पुलिस। पुलिस में जाओगी? पुलिस में जाके क्या करोगी? बंदों को मारूंगी। बंदों को मारोगी? क्यों मारोगी बंदों को? इससे मैं जाती हूँ। इससे मैं जाती हूँ। अच्छा चले। अच्छा पुलिस वाले खड़े कैसे होते हैं? सीधे खड़े हो? सामने कैमरे में देखे। चले थोड़ा इधर आए, थोड़ा सा इधर आए, थोड़ा सा इधर आए। चले चले मैं अटेंशन कहूंगा, आपने सलूट करना है कैमरे में। ओके रेडी अटेंशन। ओ जबरदस्त जनाब, जबरदस्त गुड़िया, तो माशाल्लाह पहले से ट्रेन है। आप इधर आए। ये कौन है, क्या नाम है? फयाज। ये दोनों आपके क्या लगे? मेरे बाबा के दोस्त के बेटे हैं। अच्छा चले कजन हुए ना? जी। अच्छा फ्रेंड्स हैं आपके। आप बड़े होके क्या बनेंगे? एरोनॉटिकल इंजीनियर। अच्छा वाह जबरदस्त जनाब, जबरदस्त। अच्छा आप हमें कुछ सुनाएंगे? कोई मुझे आती है? इंकी पिंकी पोंकी डैडी हैड अ डोंकी, डोंकी डाइड, डैडी क्राइड, इंकी पिंकी पोंकी। अरे वाह जबरदस्त, जबरदस्त। चले जी जनाब, आपको हम मजे मजे की चीजें दिखा रहे हैं और आपके मुंह में पानी आ गया होगा जैसे हमारे मुंह में आ गया जी। और जिस तरह का मौसम चल रहा है और ऐसी चीजें देखें तो बड़ा दिल करता है जी खाने को। और यहाँ पे देखें कितना मजे का जनाब बारबेक्यू तैयार हो रहे हैं। और जब आप आउटिंग पे जाते हैं तो ये चीजें ना हो तो फिर मजा नहीं आता जी। भाई से बात भी करते हैं, माशाल्लाह ट्रेन लगते हैं, लगता है घर पे खाना वाना यही बनाते हैं और बनाना भी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक। बड़े मजे के टिक्के बना रहे हैं आप जी। थैंक यू सो मच जी। जी बिल्कुल, घर पे भी बनाते रहते हैं कभी कभी, कभी कभी, कभी कभी। अच्छा तो चले अच्छी बात है जी, कुकिंग तो करनी चाहिए यार, बंदे को आनी चाहिए। कहाँ से हैं आप लोग? इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद से, गांव कौन सा? मुल्तान। मुल्तान जी। अच्छा जबरदस्त जनाब, आपसे हम एक सवाल भी कर लेते हैं, ये बताएं कि कबड्डी की गेम में कितने खिलाड़ी होते हैं? कबड्डी कभी खेली नहीं इसलिए पता नहीं है। नहीं मालूम? नहीं। अच्छा चलिए ये बताएं कि वो कौन सा फ्रिज है जो बिजली से नहीं चलता मगर फिर भी ठंडा रहता है? कौन सा फ्रिज है जो बिजली से नहीं चलता लेकिन फिर भी ठंडा रहता है? बंद फ्रिज। बंद फ्रिज। बंद फ्रिज। हाँ जी। ये आपका जवाब है? लॉक कर ले? कर ले। चले लॉक कर लेते हैं जी। अभी हम दूसरे भाई की तरफ आते हैं, ये कबाब बना रहे हैं जी, और चपली कबाब इसको कहते हैं जी। तो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? I'm fine जी। बड़ा जबरदस्त आप बना रहे हैं माशाल्लाह चपली कबाब जी। है जी, थैंक यू। चपली कबाब कहते हैं ना? बिल्कुल ऐसे ही है। सही जी। तो इसमें क्या क्या डाला है आप? ये मिसेज ने बनाया, मैं तो सिर्फ पका रहा हूँ। अच्छा सही। I'm just cooking। सही। तो देखे ना घर पे मिसेज ड्यूटी करती है, सारा कुछ करती है, बाहर आपको करना चाहिए जी। Exactly। ये आज उनका दिन होता है रिलैक्स करने। अच्छा सही जबरदस्त जी। तो आपसे हम एक सवाल भी कर लेते हैं, ये बताएं वो क्या चीज है जो आपको देने से पहले ली जाती है? देने से पहले जी। कोई और सवाल पूछ लीजिए। वो कौन सी चीज है जो आपको देने से पहले आपसे ली जाती है? चीज है, क्या चीज है ये? देने से पहले ली जाती है। I'm sorry। नहीं मालूम? नहीं। अच्छा चलिए ये बताएं वो कौन सा काम है जिसको करते वक्त चंद लम्हों के लिए हमारा दिल धड़कना बंद हो जाता है? चींक। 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 जवाब है? हाँ। लॉक कर ले? यस। चलिए लॉक कर लेते हैं जी। अच्छा मिसेस कहाँ है, भाभी कहाँ है? भाभी एक मिनट आएंगे आप इधर, एक मिनट के लिए। अस्सलाम वालेकुम। शादी को कितना अर्सा हुआ है? 11 साल।
11 साल जी। माशाल्लाह 11 साल में भाई की कौन सी आदत आप नहीं बदल सकी? नहीं बदल सकी पूरा बदल चुका हूँ वो तो हालात से लग रहा है जी। अच्छा है तंग करने की हाँ जी ये आपको तंग करते हैं बहुत ज्यादा क्यों तंग करते हैं? बस घर में हर वक्त फैला फुलू के हर चीज और बस। अच्छा हाँ जी चले वो तो उनको पता है संभालने वाली है। हाँ जी बिल्कुल हाँ जी। अच्छा आपसे भी हम एक सवाल कर रहे हैं। अच्छा ये बताएं घर पे भी खाना वाना बनाते हैं? नहीं बिल्कुल भी नहीं। कभी आप कहें कि जी आज आप बनाए खाना वगैरह बना लेते हैं चाय हो गई इस तरह लेकिन ये इस तरह की कुकिंग नहीं करते। लेकिन कुकिंग आनी चाहिए बड़ा मजे का ये भी एक मतलब बाज ऐसे मर्द होते हैं कि ख्वातीन के हाथ में इतना जायका नहीं होता जितना मर्दों के हाथ में जायका होता है ऐसे ही है बिल्कुल इसी तरह ही है। लेकिन इन्होंने कभी नहीं बस यहाँ पे सारे फ्रेंड्स कर रहे हैं बारबेक्यू तो ये भी कर रहे हैं सारे। अच्छा आपको एक टंग ट्विस्टर दूंगा मैं एक जुमला दूंगा वो आपने 7 बार बोलना है मिस्टेक नहीं करनी। अच्छा। आपने कहना है घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा कह सकती बिल्कुल नहीं कह सकती घोड़ा दौड़ा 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 घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा नहीं मैं नहीं कह सकती बिल्कुल भी बोल सकती नहीं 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 सर आप जरा बोलेंगे नहीं सॉरी आप भी नहीं बोल सकते। अच्छा चले ये तैयार हो गए जबरदस्त जनाब जबरदस्त। आपका क्या नाम है? माहम फातिमा। माहम आप कौन सी क्लास में? 2 ब्लू। बड़ी होके क्या बनेंगी? बड़ी होके क्या बनेंगी? ट्रैवलर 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 ट्रैवलिंग करेंगी कहाँ? डिफरेंट कंट्रीज डिफरेंट कंट्रीज में ट्रैवलिंग करेगी माशाल्लाह जबरदस्त जी। अच्छा तो अभी आप हमें कुछ सुनाएंगी? इंकी विंकी बोंकी डैडी बॉर्डर डोंकी डोंकी डाइज डैडी क्राइज इंकी विंकी बोंकी। अरे वाह जबरदस्त जबरदस्त। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप? ठीक हो। क्या नाम है? अहद। अहद स्कूल जाते हो? जी। कौन सी क्लास में? 10। बड़े होके क्या बनोगे? स्पाइडरमैन। स्पाइडरमैन? जी। ये स्पाइडरमैन कौन है? ये तो मैं हूँ। आप हो? जी। स्पाइडरमैन करता क्या है? हेल्प करता है। किसकी हेल्प करता है? बड़ों की। बड़ों की। कैसे हेल्प करता है वो करता क्या है? मुझे पता नहीं है। नहीं वो जो स्पाइडरमैन है वो कैसे करके ऐसे जाता है जरा करोगे आप? कैसे जाता है ऐसे स्पाइडरमैन ऊपर कैसे जाता है? अपने हाथ से धागा लाता है और सुई लेता है। हाथ से धागा लाता है कैसे लाता है आप जरा एक्शन बनाओ स्पाइडरमैन की तरह सही फुल बनो स्पाइडरमैन बनो चलो देखते हैं जरा ये देखें जी स्पाइडरमैन। हाँ क्या क्या करता है ऊपर कैसे जाता है? अपने धागे से। अच्छा जी अपने धागों से हेल्प करता है दूसरों जी। चले जबरदस्त। अच्छा कुछ सुनाओगे? जी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन्नियमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। माशाल्लाह माशाल्लाह जबरदस्त जबरदस्त। अस्सलाम वालेकुम। वाले सलाम जी क्या हाल है? कैसे हैं आप? कर अल्लाह के जी आप कैसे हैं? कहाँ से? मैं कोयटा से हूँ। कोयटा बलूचिस्तान? जी जी कोयटा बलूचिस्तान। तुमने पढ़ने हैं? जी जी बच्चों के साथ। वापस चले? जी जी बिल्कुल सही। भाभी शादी को कितना सब? माशाल्लाह 11 साल। माशाल्लाह 11 साल में हमारे भाई की कौन सी आदत आप नहीं बदल सके? कौन सी आदत? अच्छी आदतें माशाल्लाह सारी बदलने की जरूरत नहीं पड़ी। जबरदस्त। अच्छा आप भाभी की कौन सी आदत नहीं बदल सके? ये भी माशाल्लाह परफेक्ट है कोई बदलने की कोई वो नहीं है। जी जी जबरदस्त। बेटा है आपका? क्या नाम है? शहीर। कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? 2। बड़े होके क्या बनेंगे?
प्लीज प्लीज। पुलिस में जाओगे? माशाल्लाह, पुलिस में जाके क्या करोगे? चोर को पकड़ूंगा। चोरों को पकड़ोगे? चोर किधर पकड़ाई देते हैं जी, भाग जाते हैं, तंग गलियों में चले जाते हैं। फिर क्या करोगे? उनको बाइक में पकड़ूंगा। बाइक में जाओगे गलियों में? अगर वो कहीं छुप गए फिर कैसे उनको ढूंढोगे? गाड़ी में लाइट से। लाइट से? बाबा जनाब पूरे बंदोबस्त। सर चोर को छोड़ना नहीं है इसने भाई, ये तय है। अच्छा आप लोगों से हम एक दो सवाल भी कर लेते हैं। ये बताएं कि कबड्डी की गेम में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसकी नॉलेज नहीं है। ख्याल से दो। दो? आई थिंक सो। टोटल दो से चार। एक टीम होती है ना कबड्डी की टीम होती है, उसमें कितने खिलाड़ी होते हैं? सिक्स होंगे फिर। छह? हाँ। लॉक करने जवाब? कर लें। लॉक कर ले दीजिए तो प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे जवाब दुरुस्त है या नहीं। अच्छा ये बताएं कि वो कौन सा काम है जिसको करते वक्त चंद लम्हों के लिए हमारा दिल धड़कना बंद हो जाता है? No idea. दिल धड़कना बंद हो जाता है। कौन सा काम है जिसको करते वक्त चंद लम्हों के लिए हमारा दिल धड़कना बंद हो जाता है? No idea. नहीं मालूम? नहीं सर मालूम। सही। चले आपको एक जुमला दूंगा, आपने सात बार बोलना है, मिस्टेक नहीं करनी, ठीक है? आपने कहना है घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा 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 घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा घोड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा। ये भी दोबारा रिपीट करेंगे। घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा। ऑपोजिट हो गया। घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा। सही। अच्छा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा। कितनी दफा? ओह अच्छा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा। आई थिंक सेवन हो गए। नहीं सिक्स। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम? इशाल। इशाल कौन सी क्लास में? फाइव। बड़ी होगी क्या बने? टीचर। टीचर सख्त वाली नरम वाली? नरम वाली। प्यार से पढ़ाएंगे? सही। अच्छा आपको एक टंग ट्विस्टर देता हूँ, बोल लेंगी? मुश्किल जुमला। चले घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा। सात बार बोलना है स्पीड से। घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा। नहीं आता। नहीं आता। अच्छा चले क्या सुनाएंगी आप? क्या आपको कोई पोइम आती है, कोई शेर आता है कि जो आप सुनाना चाहे सुना सकती हैं? जो आपको आता है। नहीं नहीं आता कुछ भी। आपका क्या नाम है? सामने देखें, थोड़ा सा इधर हो जाएं। क्या नाम है? अनाबिया। आप कौन सी क्लास में? टू। बड़ी होगी क्या बनोगी? आर्मी डॉक्टर। आर्मी डॉक्टर माशाल्लाह। आपका क्या नाम है? अभिहा। आप बड़ी होगी क्या बनेगी? डॉक्टर। इलाज फ्री करोगी पैसे लोगी? पैसे। पैसे लोगी? एक मरीज से कितने पैसे लोगी? एक मरीज से कितने पैसे लोगे? सोच रही है, अभी सोच रही है। बताएं। थाउजेंड। वन थाउजेंड। चले मुनासिब है जनाब, वन थाउजेंड। चले डॉक्टर भी तो अच्छी डॉक्टर होगी है जी। तो आप लोग आप क्या सुनाओगी? आती है पोएम वगैरह? मुझे कुछ नहीं सुनाना। पोएम नहीं आती? आती है लेकिन मुझे नहीं सुनाना। क्यों? सुना दो। देखें आपको सारे देख रहे हैं, इधर आए सामने देखें, वो देखें सामने, कितने लोग आपको देख रहे हैं टीवी के बाहर बैठे हुए हैं।
कितने लोग देख रहे हैं कि प्यारी सी गुड़िया कुछ सुनाई नहीं रही है। चले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक, आप कैसे हैं? क्या नाम है? मेरा नाम फरीसे ताहिर है। कौन सी क्लास में? 4। बड़ी होगी क्या बनोगी? मुझे साइंटिस्ट बनना है। साइंटिस्ट बनना है, माशाल्लाह। तो साइंटिस्ट बन के क्या करेंगी? मैं अलग अलग पोर्शन बनाऊंगी। किस चीज की? बाल बड़े करने की और अलग अलग चीजों की। अच्छा, सही। तो अभी आप हमें क्या सुनाएंगी? कुछ भी शेर मुझे आती है। मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको वो दरिया तो समंदर तलाश कर। शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, जब पत्थर ही टूट जाए तो वो शीशा तलाश कर। क्या बात है, इतना जबरदस्त शेर आता है आपको। अच्छा, आपको अगर एक मुश्किल जुमला दूं मैं, बोल लेंगी 7 बार स्पीड से? चले, आपने कहना घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा दौड़ा और दौड़ा घोड़ा। आप और से सुन रहे हैं, घोड़ा दौड़ा फिर दौड़ा घोड़ा, फिर दौड़ा दौड़ा फिर घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, फिर दौड़ा दौड़ा और घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा, दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा, धोड़ा धोड़ा घोड़ा घोड़ा, धोड़ा घोड़ा घोड़ा धोड़ा, धोड़ा धोड़ा घोड़ा घोड़ा। ट्राई की है, ट्राई की है, थोड़ी सी गड़बड़ हुई है। जीती रहो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कहाँ से हैं आप? जी हम लोग इधर इस्लामाबाद से ही हैं, G6 से हम लोग हैं। सही, गाँव कौन सा है आप? मैं आजाद कश्मीर से हूँ। अच्छा जी, जबरदस्त। ये क्यूट से बच्चे आपके? हाँ जी, मेरे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप खाने पीने के अलावा क्या करती हैं? शरारते? नहीं। शरारते करती हूँ? नहीं करती हूँ। लगता है आप बहुत शरारते करती हैं। अच्छा, सुबह नाश्ते में कितने आप ब्रेड खा जाती हैं? पैनकेक कितने खाए थे? पैनकेक मुझे नहीं पता। नहीं मालूम? 3। इतने खाए हैं कि याद ही नहीं? 4 खाई हूँ। और खा गई है? अच्छा, आपका क्या नाम है? जोहा। आप कौन सी क्लास में? 6 में। आप बड़ी होके क्या बनेंगी? आर्मी पायलट। आर्मी पायलट, माशाल्लाह। आर्मी पायलट बन के क्या करेंगी? जहाज उड़ाऊंगी। जहाज उड़ा के किस मकसद के लिए उड़ाएंगी? मतलब वो दिफा करूंगी ना मुल्क के। जबरदस्त जनाब, जबरदस्त। अच्छा, जरा सीधी खड़ी हूँ, फौजी खड़े कैसे होते हैं? चले, मैं अटेंशन कहूंगा, आपने कैमरे में सलूट करना है। मैं आपका ऑडिशन ले रहा हूँ, ठीक है, कि आप आर्मी में जा सकती हैं या नहीं। रेडी हैं आप? चलें, अटेंशन। जबरदस्त जबरदस्त जनाब, पक्की फौजी है जनाब, फौज में जाके अपने मुल्क की दफा करेगी जी। अच्छा, आपसे हम एक दो सवाल भी कर लेते हैं। ये बताएं कि माल्टा में कितने फीसद पानी होता है? मेरे ख्याल से 80-90% तो होगा, 80-85% तो होगा। बाकी फाइबर है और बाकी वो जूस जो है वो पानी पानी है। कितना फीसद होगा माल्टा में? मुल्क की बात कर रहे हैं या ऑरेंज? माल्टा ऑरेंज। अच्छा, मेरे ख्याल से 85-90% तो होगा। 85-90 जी, 5 या 90। फाइबर भी उसमें बहुत है मेरे ख्याल से। अच्छा, 85-90 में से 85 लॉक कर लेंगे आप? चलें, लॉक कर लेते हैं जी। प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे इनका जवाब दुरुस्त है या नहीं। अच्छा, ये बताएं कि वो कौन से दो जानवर हैं जिनके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं? अच्छा, हमेशा बढ़ते रहते हैं। शायद हाथी और राइनो। राइनो के दांत होते हैं? शायद एलिफेंट। एलिफेंट देते हैं आपको ऑप्शन? दो दो जानवर हैं, कौन से दो जानवर हैं? सारी उम्र ही बढ़ते रहते हैं। हाथी हो सकता है शायद, और दूसरा दूसरा जो है
ओइंक ओइंक पिग जो वो होते हैं जो पिग होते हैं एक तो वो होते हैं ना जिनकी वो पिंक होते हैं वो वाली नहीं जो दूसरे वाले जो जंगली जो होते हैं उनके वो जो एक तरह का होता है हॉर्न सा जी मे बी वो लॉक कर लें जवाब आप जी हाँ जी लॉक कर लें चलें लॉक कर लेते हैं चलें गुड़िया आपको एक जुमला दूंगा आपने सात बार बोलना है ठीक है आपने कहना है घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा ये टंग ट्विस्टर है सात बार बोलना है मिस्टेक नहीं करनी घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा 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 घोड़ा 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 दौड़ा घोड़ा घोड़ा दौड़ा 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 घोड़ा घोड़ा चले जबरदस्त जबरदस्त आप जरा बोल दी घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा दौड़ा घोड़ा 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 दौड़ा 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 घोड़ा घोड़ा दौड़ा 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 घोड़ा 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 दौड़ा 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 घोड़ा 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 दौड़ा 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 घोड़ा घोड़ा दौड़ा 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 घोड़ा घोड़ा बस हो चुका है क्या नाम है कौन सी क्लास में बड़ी होके क्या बनोगे डॉक्टर डॉक्टर इलाज फ्री करोगे पैसे लोगे पैसे एक मरीज से कितने पैसे लोगे पांच लाख एक मरीज से बेचारा सुन के ही मर जाएगा उसको हार्ट अटैक हो जाएगा है जी फिर और पैसे लूंगी आगे आओ थोड़ा सा आप आगे आओ बेटा थोड़ा सा साथ हो जाओ थोड़ा सा आप साथ हो जाओ फिर उसको सही करने के और पैसे दूंगी क्या फिर उसको सही करने के और पैसे लूंगी अच्छा मतलब 5 लाख उसको फीस बताओगी उसे कुछ हो जाएगा और फिर उसको दोबारा ठीक करोगी फिर और पैसे भी लोगी लो जनाब बहुत महंगी और खतरनाक डॉक्टर बनने जा रही है अच्छा आपका क्या नाम खदीजा आप बेटी क्या बनेंगे टीचर सख्त वाली ना नरम प्यार से पढ़ाएंगे जी की बात है जी जबरदस्त अच्छा ये क्या लगते हैं आप माशाल्लाह अच्छा आप थोड़ा साथ इनके खड़े हो जाएं आपसे हम एक दो सवाल भी कर लेते हैं ये बताएं कि वो कौन सी आवाज है जो आपके अलावा सब सुन सकते हैं आवाज मेरे अलावा सब सुन सकते हैं अपनी आवाज वो कौन सी आवाज है जो आपके अलावा सब सुन सकते हैं आप नहीं सुन सकते अपनी आवाज अपनी आवाज तो से आ जाती खुद को अपनी आवाज तो आप सुन रही हैं ना वो कौन सी आवाज है आवाज ही शायद आवाज वैसे वर्ड आवाज देखिए सवाल है ना कि वो कौन सी आवाज है जो आप नहीं सुन सब सुन सकते हैं आप नहीं सुन सकती सॉरी नहीं समझ आ रही नहीं सॉरी नहीं मालूम आपको मालूम हवा क्या हवा की आवाज भी आती है जब तेज चलती है अच्छा चलें ये बताएं कि वो कौन सा मुल्क है जहां एक मच्छर भी नहीं है कोई भी ऐसा मुल्क नहीं होगा जहां मच्छर नहीं होगा कोई मुल्क ऐसा नहीं होगा जहां मच्छर नहीं होगा एक मुल्क है जहां पे एक भी मच्छर नहीं है पता नहीं नहीं मालूम नहीं आपका जवाब क्या है कि ऐसा कोई मुल्क है ही नहीं हाँ ऐसा कोई मुल्क नहीं बच्चा ना मुल्क वैसे नहीं जापान में कैसे नहीं मच्छर हो सकता मच्छर तो हर जगह है जापान नहीं नहीं कोई मुल्क नहीं जहाँ मच्छर ना हो इनका जवाब है कि ऐसा कोई मुल्क नहीं है जहाँ पे मच्छर ना हो तो हम लॉक कर लेते हैं तो प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे जवाब दुरुस्त है या नहीं अच्छा आप ना कोई 5 किस्म के पराठों के नाम ले लें आलू पराठा चिकन पराठा चिकन चीज पराठा मूली पराठा दाल पराठा अरे वाह जबरदस्त चले आप क्या सुनाएंगे पोएम वगैरह आती है क्या सुनाएंगे
जल्दी से सुनाओ, आप सुनाओगी? इसको आती है क्या? मुझे तुम कहती हो मत सुना दो। अच्छा, कुछ भी सुना दो। जो ये कह रही है सुना दो। ये बात समझ में आने वाली इससे ये बात समझ में बेटी को आती है तो मुझे बहुत अच्छी लगती है। ये बात समझ में आई नहीं, अम्मी ने समझाई नहीं। आप भी पकाती हैं हलवा पर वो भी क्यों हलवाई नहीं? ये बात समझ में आई नहीं, नानी की मियाँ तो नाना है, दादी की मियाँ तो दादा हैं। जब आपा से मैंने पूछा क्या बाजी की मियाँ बाजा हैं, वो हंस हंस के कहने लगी ए भाई नहीं ए भाई नहीं। ये बात समझ में आई नहीं, क्यों लंबे भाल हैं भालू के, कि उसकी टेंट कराई नहीं, क्या वो भी गंदा बच्चा है या उसके अबू भाई नहीं? ये बात समझ में आई नहीं, जो तारे झिलमिल करते हैं क्या उनकी अम्मी ताई नहीं, चंदा कैसा मामू है जब अम्मी का वो भाई नहीं? ये बात समझ में आई नहीं। अरे वाह, जबरदस्त जबरदस्त, आपने जुमला सात बार बोलना है, गलती नहीं करनी। आपने कहना है ये टंग ट्विस्टर है, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, घोड़ा घोड़ा दौड़ा दौड़ा, दौड़ा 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 घोड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा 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 घोड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, दौड़ा थोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा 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 थोड़ा घोड़ा घोड़ा, बस हो गया बात। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आपका क्या हाल है? क्या नाम है? मेरा नाम अबान आतिफ है। अबान स्कूल जाते हैं? जी, थ्री क्लास में हूँ। थ्री में है, माशाल्लाह। बड़े होके क्या बनेंगे? मैं क्रिकेटर बनना चाहूँगा। क्रिकेटर, माशाल्लाह। क्रिकेट खेलते हो? जी खेलता हूँ। बॉलिंग करते हैं बैटिंग? दोनों चीजें करता हूँ। ऑलराउंडर है? हाँ जी, ऑलराउंडर हूँ। देखें जी, आपका बेटा माशाल्लाह ऑलराउंडर। जी जी माशाल्लाह, ये बहुत अच्छा टैलेंट है इसके अंदर, और बॉलिंग बहुत अच्छी करता है। नसीम शाह इसका आइडियल है बॉलिंग के अंदर। अच्छा, हाँ अच्छा, आप फर्स्ट बॉलिंग करते हैं? जी। इसी फ्रेम में वहाँ से आप भाग के आएंगे और यहाँ आके आपने बॉल करवानी है, नसीम शाह, ठीक है? चले दिखाते हैं जनाब, नसीम शाह एक नया तैयार हो रहा है जी, न्यू टैलेंट आ रहे हैं जनाब, चले। ओ जबरदस्त जनाब, ये आपने इंक स्विंग की है या आउट स्विंग की है? मैंने ये इंक स्विंग की है। इंक स्विंग, इंक स्विंग करने के लिए क्या करना पड़ता है? बॉल को इस सीम के से यूं पकड़ना पड़ता है। मतलब बॉल को ऐसे पकड़ के किस उंगली को जोर देना पड़ता है? हमने इस वाले को, इस ये मिडिल फिंगर को। अच्छा, इसको उसको ऐसे जोर देंगे तो बॉल अंदर जाएगा जी, और इस उंगली को जोर देंगे ऐसे करेंगे तो आउटसाइड आउट स्विंग होगा। मैंने यू फेंकता हूं। आपने यू किया है जी? वाह वाह जनाब, देखें ये तो कोच भी बन गया जी, हैं? वाह, दिखाएं जनाब, ये छोटे बच्चे सारे देख रहे हैं जी, ये यू फेंकता हूं। ओके जबरदस्त जी, जबरदस्त। अच्छा तो अभी आप हमें क्या सुनाएंगे? जो आप पूछ लेंगे। सॉन्ग की बात कर रहे हैं? सॉन्ग सुनाए। टंग ट्विस्टर हो जाएगा कोई? टंग ट्विस्टर तो बुलवाऊंगा, पहले सॉन्ग सुनाए। सॉन्ग कौन सा सुनाऊं? थोड़ा सा ही आता है लेकिन। थोड़ा सुना दे। पर जब मैं बाव वो लिंडा उन जो डीप इन यू ब्रिंग ओ ना वी कैन कॉल एंड टू प्लीज व्हेन दिस पीपल टॉक टू द शिट सो मच आई फील लाइक एन एस्ट्रोनॉट इन द ओशन। ये कौन सी जुबान है? इंग्लिश में? अच्छा, वाह। ओए कौन सुनाए ना पंजाबी सॉन्ग? हाँ जी आता ही नहीं। सर आप कहाँ से हैं? ये हम राव है, बिहारी से। बिहारी? बिहारी से? बिहारी से ताल्लुक है हमारा, और अभी हम पिंडी में रहते हैं आजकल, यहाँ पे सेटल्ड हैं, और ये बच्चों के बस आउटिंग करवाने लाए हुए थे। अच्छा, आपसे हम एक सवाल भी कर रहे थे, ये बताएं कि वो क्या चीज़ है जो आपको देने से पहले आपसे ली जाती है?
स्कूल में एक दोस्त ने पूछा था मेरे से, कौन सी ऐसी चीज जो आपको देने से पहले लेनी पड़ती है? आपको मुझे तो नहीं आ रहा। पहले देते हैं फिर लेते हैं, पैसे देते हैं और वापस लेते हैं। पैसे 1000 रुपए दे दे, 900 का कोई चीज है, बाकी के 100 रुपए ले ले। जवाब है आप? हाँ जी। लॉक कर ले? हाँ जी कर ले। चले लॉक कर लेते हैं। अच्छा आप क्या कहते हैं? मुझे तो आइडिया नहीं इसका। चले अच्छा ये बताएं कि वो कौन सी आवाज है जो आपके अलावा सब सुन सकते हैं? दिल की, दिल की। डॉक्टर सुन सकते हैं, हम भी सुन सकते हैं। नहीं, वो कौन सी आवाज है जो आपके अलावा सब सुन सकते हैं? आपकी आवाज होगी मेरे ख्याल से, हमारी अपनी आवाज। कौन सी आवाज आपकी? दिल की। हाँ आवाज आप नहीं सुन सकते? तो नहीं आ रही ना, हुई स्टेथोस्कोप से सुन सकता है बंदा कहीं। अब मुझे तो नहीं आ रहा, आप बताओ। जूते की नुकड़ मारते हैं, हमें नहीं आता। नहीं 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 जी, अरे की बात। चलें अच्छा टंग ट्विस्टर बोल लोगे? चलें आपने कहने, आपने 7 बार बोलना है, ठीक है? आपने कहने घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा दौड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा घोड़ा, दौड़ा दौड़ा घोड़ा घोड़ा, घोड़ा दौड़ा दौड़ा दौड़ा, घोड़ा दौड़ा घोड़ा दौड़ा। जी नाजरीन, तो ये था आज का हमारा वन मैन शो। उम्मीद करता हूँ कि प्रोग्राम को आप लोगों ने इंजॉय किया होगा। आज के प्रोग्राम में मैंने जो सवालात पूछे, बारी बारी में उनके जवाब दूंगा। मैंने एक सवाल किया था कि वो क्या चीज है जो आपको देने से पहले आपसे ली जाती है, तो वो है आपकी तस्वीर। आपकी तस्वीर पहले ली जाती है और फिर जब बन जाती है तो आपको दी जाती है। जी ये आपकी तस्वीर बन गई है, तो इसका जवाब है आपकी तस्वीर। जी एक सवाल मैंने और किया था कि वो कौन सा मुल्क है जहां एक भी मच्छर नहीं पाया जाता, तो इसका जवाब कोई भी नहीं दे सके, तो इसका दुरुस्त जवाब है एंटार्क्टिका। एंटार्क्टिका वो मुल्क है जहां पर एक भी मच्छर पाया नहीं जाता। जी एक सवाल मैंने और किया था कि वो कौन सी आवाज है जो आपके अलावा सब सुन सकते हैं, तो इसका जवाब है आपके खराटों की आवाज। आप सो रहे होते हैं, आप खराटे मार रहे होते हैं, दूसरे बड़े डिस्टर्ब होते हैं, लेकिन आप सुकून से सो रहे होते हैं, आपको नहीं पता चल रहा होता कि आप कितने शदीद किस्म के खराटे ले रहे हैं जनाब। तो एक सवाल मैंने और किया था कि वो कौन सा काम है जिसको करते वक्त चंद लम्हों के लिए हमारा दिल धड़कना बंद हो जाता है, तो इसका जवाब एक साहब ने दुरुस्त भी दिया। इसका दुरुस्त जवाब है छींक। छींक, जब आप छींक मारते हैं आपको छींक आती है, और छींक मारने के दौरान आपके दिल की धड़कन रुक जाती है। जी एक सवाल मैंने और किया था कि माल्टा में कितने फीसद पानी होता है, तो इसका दुरुस्त जवाब है 87%। 87% 87% पानी होता है जी माल्टा में, और माल्टे बहुत ज़्यादा खाने चाहिए, और इस मौसम में चूंकि ये अभी सीजन है माल्टों का, तो सही माल्टे दबा के खाएं जनाब। आजकल माल्टे भी बहुत किस्म के आ रहे हैं, माल्टे भी आ रहे हैं, मौसमी भी आ रहे हैं, और फ्रूटर भी आ रहे हैं, तो सारे खाएं जनाब, कोई भी ना छोड़ें। एक सवाल मैंने और किया था कि कबड्डी की गेम में कितने खिलाड़ी होते हैं? 7। तो इसका दुरुस्त जवाब है 7। कबड्डी की गेम में 7 खिलाड़ी होते हैं जी, और कबड्डी जो है ये बड़ा कदीम खेल है। एक सवाल मैंने और किया था कि वो कौन से दो जानदार हैं जिनके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं? हाथी हो सकता है शायद, एलिफेंट। तो इसका जवाब है एलिफेंट और चूहा। हाथी और चूहे के जो दांत हैं ये सारी उम्र बढ़ते रहते हैं, ये दो वो जानवर हैं जिनके दांत सारी उम्र बढ़ते रहते हैं जी। एक सवाल मैंने और किया था कि वो कौन सा फ्रिज है जो बिजली से नहीं चलता मगर फिर भी ठंडा रहता है? तो बड़ा सिंपल जवाब है जी, पानी वाला मटका। पानी वाला मटका जनाब, मटके में आप पानी डालें तो बड़ा ठंडा रहता है, और मटका ये फ्रिज के जो पानी है बहुत ज़्यादा ठंडा पानी लोग पीते हैं, तो ये लोगों को नहीं मालूम कि इसका कितना नुकसान होता है। तो हम फ्रिज से बोतल निकाल लेते हैं, पानी निकाल लेते हैं, बर्फ़ वाला पानी निकाल लेते हैं, और गट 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 पी जाते हैं, तो ये गुर्दों पे बुरा असर पड़ता है इनका, और भी आपकी सेहत ख़राब होती है। तो पानी जो है वो कोशिश करें कि नॉर्मल पिएं, और इस मौसम में तो थोड़ा सा गर्म करके पिएं, तो आपकी सेहत अच्छी रहेगी। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखें जी। तो ये सारे उन सवालों के जवाब थे जो आज के प्रोग्राम में मैंने सवालात किए थे, उनके ये जवाब थे। उम्मीद करता हूँ कि प्रोग्राम को आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। बड़ा मज़ा है जी, खास तौर पे
बच्चों के साथ गपशप करने का बड़ा मजा आता है। तो कल इंशाल्लाह सेम टाइम सेम प्रोग्राम नए सवालात के साथ नए टंग ट्विस्टर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें और दिलदार खान को वन मैन शो में इजाजत दें। अल्लाह हाफिज़।